सो हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल। सो गाइस, आप देख रहे हैं देवेश त्रिदेव कुमार ब्लॉग। सो गाइस, मैं ठीक हूँ, आप कैसे हैं आप बताइए। सो गाइस, आपके घर में क्या बन रहा है। मेरी मम्मा आज आलू का भुजिया और पराठा बना रही है। मम्मा सबको हाय कहिए। सो गाइस, आप देख सकते हैं मम्मा सबको हाय कह रही है। सो गाइस, आप ज़रूर बताना आपके घर में क्या बन रहा है कमेंट में। और गाइस, लाइक सब्सक्राइब ज़रूर करना, मेरे को लाइक सब्सक्राइब नहीं कर रहा कोई। सो गाइस, आप लोग कैसे हो, वहाँ का वेदर कैसा है। यहाँ पे तो बहुत गर्मी है। सो गाइस, आप देख सकते हैं बहुत धूप है। सो गाइस, यहाँ रात पे बहुत ठंडी टाइप का हो जाता है। सो गाइस, सामने देख सकते हैं डेयरी फार्म है। गाइस, मैं वहीं से दूध लाता हूँ सुबह सुबह और शाम में भी। गाइस, सुबह मेरे पापा जाते हैं और शाम में मैं जाता हूँ। सो गाइस, आप वहाँ देखिए लिजर्ड है वहाँ। सो गाइस, आज मैं डेयरी फार्म विजिट करने जाऊंगा और उसकी वीडियो बनाऊंगा। सो गाइस, आज मैं बाल भी कटवाऊंगा, मेरा हेयर कट कराऊंगा क्योंकि मेरे बाल बड़े हो गए हैं इसीलिए। सो गाइस, मैं महीने में 2 या 3 बार बाल कटवाता हूँ। आप ज़रूर बताना कमेंट में कि आप कितनी बार कटवाते हो। सो गाइस, अब दोपहर को मिलते हैं। सो हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल। सो गाइस, मैं अभी डेयरी फार्म में जा रहा हूँ। मैं आपको दिखाऊंगा कि दूध वाले अंकल कैसे निकालते डेयरी फार्म में। सो गाइस, चलिए देखते हैं। तो हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल। सो गाइस, मैं डेयरी फार्म जा रहा हूँ। सो गाइस, चलिए वीडियो बनाते देख मैं वीडियो बना रहा हूँ ताकि आपको पता चले कि डेयरी फार्म क्या होता है। तो आपको तो पता ही होगा। सो गाइस, चलिए मैं आपको दिखाता हूँ। सो गाइस, चलिए। सो गाइस, वो ज़्यादा बड़ा नहीं है, वो छोटा ही है, अभी नया नया खुला है। सो गाइस, सामने देखिए वो रहा। सो गाइस, वो गाय है, बाबा उनका दूध निकाल रहे हैं। सो गाइस, जब इस ब्राउन वाली की बारी आएगी, वो जो वहाँ पे है, तब मैं दूध लूँगा। सो गाइस, मैं उससे दूध भी लेता हूँ। सो गाइस, दूध निकालने में बहुत देर लगता है। सो गाइस, वो बच रहा है, वो अभी खाना खा रहा है अपना। गाइस, जब गाय खाना खाती है तभी वो दूध देती है। सो बाय गाइस, कल मिलते हैं दूसरे ब्लॉग पे।